अपने छोटे बच्चे को कफ और कोल्ड से आराम दिलाने के लिए जो एलोपैथिक सिरप आप देते हैं उनके बड़े साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। ये रिसर्च स्टडी में पाया गया है। इसलिए इन साइड इफेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए अमेरिका की जो ड्रग एजेंसी है FDA, उसने ये बोल रखा है कि 0 से लेकर 2 साल तक के बच्चे को आपने कफ और कोल्ड की मेडिसिन नहीं देनी है और इन मेडिसिन पे वार्निंग लेबल लिखा होना चाहिए कि ये 4 साल से नीचे बच्चों के लिए नहीं है। इसी तरह अमेरिकन एकेडमी ऑफ पेडियाट्रिशियन भी यही बोलती है कि 0 से लेकर 6 साल तक के बच्चे को आपने इन मेडिसिन को नहीं देना है। ये मेडिसिन जैसे कोडीन आ गया, बेंजोनाटेट आ गया, साल्बुटामोल आ गया, डेक्स्ट्रोमेथोर्फन आ गया, ये इंडिया में काफी बिकती है जिस पर वार्निंग लेबल नहीं लिखा होता है और अन्य इसी तरह की मेडिसिन से बचना है। तो इन एलोपैथिक मेडिसिन की जगह आप आयुर्वेद का इस्तेमाल कर सकते हैं, होम्योपैथी का इस्तेमाल कर सकते हैं, हर्बल कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सबसे सिंपल रेमेडी शहद का इस्तेमाल कीजिए जो कि काफी सेफ है, इफेक्टिव भी है।